तो सेकेंड जीनस इनसाइड द ट्रिपैनोसोमेटी फैमिली इज लिस्मैनिया। पहला जो हम जीनस पढ़े हैं अंडर द ट्रिपैनोसोमेटी फैमिली इज ट्रिपैनोसोमा, उसके बारे में सम पॉइंट रिवाइज कर देना चाहता हूं। ट्रिपैनोसोमा फर्स्ट जीनस ऑफ ट्रिपैनोसोमेटी फैमिली इज ट्रिपैनोसोमा, सेकेंड जीनस ऑफ ट्रिपैनोसोमेटी फैमिली इज लिस्मैनिया। तो सम इम्पोर्टेंट पॉइंट ऑफ ट्रिपैनोसोमा इज मोस्टली एक्स्ट्रा सेलुलर पैरासाइट, मीन्स फाउंड आउटसाइड द ब्लड सेल्स इनसाइड द डेफिनेटिव होस्ट, बट सम एक्सेप्शन लिस्मैनिया कुरजाई इज ए इंट्रा सेलुलर पैरासाइट। ट्रांसमिशन मोस्ट ऑफ द ट्रिपैनोसोम रिक्वायर्ड vector arthropod vector for the transmission of the trypanosoma parasite, but one of the important trypanosome trypanosoma equipardum जो हॉर्स में मिलता है उसे कोई भी vector की जरूरत नहीं होती है transmission में through the coitus or transmitter mechanical हाँ mechanical transmission through the coitus कोई भी vector की जरूरत नहीं पड़ती है। Then two type of development, cyclical development of trypanosome होता है। First is anterior station development, means जिसको another name is Salivaria, another is posterior station development trypanosome, means Astercoruria. Salivaria anterior station development means trypanosome develop inside the foregut of the vector. So known as the anterior station development. Trypanosome develop in the hind gut or mid gut of the vector. So known as the Astercoruria or posterior station development. Like Trypanosoma kurjai, Melopterygium is an example of posterior station development. So another is some pathogenesis and clinical signs. Generally Trypanosoma evansai is important. A species of trypanosomes affect domestic animal, wild animals as well as laboratory animals. So it is known as erogenous parasite. Most wide range of host. बहुत सारा इसका host होता है, इसलिए इसको erogenous parasite करते हैं. Trypanosoma evansai का vectors mainly tabanus है, and another fly Astomoxis leprosia. Fly also act as a vector. It is mechanically transmitted from one host to another host. Trypanosoma evansai एक host से दूसरे host, definitive host में mechanical transmission होता है, means no development of trypanosoma inside the tabanus fly. Then Trypanosoma evansai affect mainly horse, dog and camel, but chronic infection mainly occurs in cattle. In horse, symptoms are anemia, intermittent fever, circling movement, articarial plaques, oedema of the lower part of the body, and lumbar paralysis. Symptoms similar found in case of cattle and buffalo. But in case of dogs, some peculiar symptoms caused by the Trypanosoma evansai, which cause disease serra, is corneal opacity, means cloudy color of cornea, and paralysis of larynx, which causes voice changes similar to rabies. In case of camel, serra is called as tiversa because incubation period is 3 years. फिर हम आते हैं हाउ डायग्नोसिस इज सर, डिफरेंट मेथड ऑफ डायग्नोसिस ऑन द बेसिस ऑफ सिम्टम भी कर सकते हैं। देन ब्लड स्मियर एग्जामिनेशन, ब्लड शुड बी कलेक्टेड एट द टाइम ऑफ पायरेक्सिया, मींस जिस टाइम इन्फेक्टेड होस्ट का टेम्परेचर बॉडी का हाई हो, तो पेरिफेरल सर्कुलेशन में ट्रिपैनोसोमा एवेंसाई आता है, तो उस समय ब्लड कलेक्शन करके ब्लड स्मियर बना के देखने पर पॉजिटिव मिलने की संभावना ज्यादा होती है। देन बेट स्मियर एग्जामिनेशन इन केस ऑफ पेरिक्यूट एंड क्यूट केस ऑफ ट्रिपैनोसोमा,
इन विच वन ड्रॉप ऑफ ब्लड हम लेते हैं इन्फेक्टेड या सस्पेक्टेड एनिमल से एंड ग्लास स्लाइड पर रख के उसको अंडर 10x भी देख सकते हैं, इसमें लिवेंट ट्रिपैनोसोम आपको मिलेगा। देन सम अनदर मेथड आल्सो स्टिल्वामिडीन टेस्ट, मर्क्यूरी क्लोराइड टेस्ट, अनदर मॉलिक्यूलर टेस्ट एंड एज फॉर एग्जांपल कार्ड एग्लूटिनेशन टेस्ट, PCR टेस्ट। देन हम आते हैं ट्रीटमेंट, पूछा जाएगा विच ऑफ ड्रग इज मोस्ट सुटेबल और ड्रग ऑफ चॉइस फॉर द ट्रिपैनोसोमा एवेंसाई, तो इट इज नोन क्विनोपारामिन साल्ट। क्विनोपारामिन साल्ट अकर्स इन टू फॉर्म, क्विनोपारामिन क्लोराइड एंड क्विनोपारामिन सल्फेट। सल्फेट एक्ट एज ए क्यूरेटिव, ए ट्रीटमेंट में मदद करता है, ट्रिपैनोसोमा को होश से क्योर करता है। एंड क्लोराइड एक्ट एज ए प्रोफाइलेक्टिक, एट प्रिवेंट करता है सर्रा से को होने से अप टू 4 मंथ। सो क्विनोपारामिन क्लोराइड एक्ट एज ए कीमो प्रोफाइलेक्टिक ड्रग फॉर ट्रिपैनोसोमा एवेंसाई। दिस इज सम इम्पोर्टेंट पॉइंट ऑफ ट्रिपैनोसोमा। वन ऑफ अनदर इम्पोर्टेंट पार्ट इज ट्रिपैनोसोमा हैज एंटीजेनिक वेरिएशन, पिकुलियर करेक्टर विच मेन डिफिकल्ट ड्रॉबैक फॉर द डेवलपमेंट ऑफ वैक्सीन अगेंस्ट द ट्रिपैनोसोमा। सो टूडे क्लास इज लिस्मैनिया। लिस्मैनिया इज अनदर जीनस ऑफ ट्रिपैनोसोमेडी फैमिली। ट्रिपैनोसोमेडी फैमिली का ही सेकेंड जीनस लिस्मैनिया है। देन लिस्मैनिया इज ए कॉल्ड एज ए डायफेजिक प्रोटोजोअन पैरासाइट, मीन्स टू डेवलपमेंट स्टेज फाउंड, ए मैस्टिगोट एंड प्रो मैस्टिगोट। जैसे हम पहले ट्रिपैनोसोमेडी फैमिली के जनरल कैरेक्टर में पढ़े हैं कि ट्रिपैनोसोमेडी फैमिली का मेंबर्स में 4 डेवलपमेंटल स्टेजेस मिलता है, ट्रिपैनोमैस्टिगोट, ई मैस्टिगोट एंड प्रो मैस्टिगोट एंड ए मैस्टिगोट। तो आउट ऑफ दिस 4 डेवलपमेंटल स्टेजेस ऑफ ट्रिपैनोसोमेडी मेंबर, 2 डेवलपमेंटल स्टेजेस दैट इज प्रो मैस्टिगोट और ए मैस्टिगोट फाउंड इन केस ऑफ लिस्मैनिया। तो लिस्मैनिया के केस में ए मैस्टिगोट स्टेज एंड प्रो मैस्टिगोट स्टेज मिलेगा। तो लिस्मैनिया इज ए डायफेजिक प्रोटोजोअन पैरासाइट, 2 होस्ट रिक्वायर्ड टू कंप्लीट द लाइफ साइकिल। सैंड फ्लाई जिसको बालू मक्खी कहते हैं, ऐसे जूलॉजिकल नेम इज फ्लेमोटोमस। इनसाइड द सैंड फ्लाई प्रो मैस्टिगोट स्टेज फाउंड, प्रो मैस्टिगोट इज फ्लैजलेट स्टेज। इंपॉर्टेंट पॉइंट यहाँ आप हमेशा याद रखिएगा, प्रो मैस्टिगोट इज फ्लैजलेट एंड एक्स्ट्रा सेलुलर आर फाउंड इन केस ऑफ सैंड फ्लाई। अनदर स्टेज इज ए मैस्टिगोट इज ए इंट्रा सेलुलर स्टेज फाउंड इन केस ऑफ डेफिनेटिव होस्ट इन मैक्रोफेज एंड अदर रेटिकुलो इंडोथेलियल सिस्टम। देन ए मैस्टिगोट एंड प्रो मैस्टिगोट स्टेज, ए मैस्टिगोट स्टेज अनदर नोन एज लिस्मैनिया स्टेज, दिस इज द ए मैस्टिगोट स्टेज, ए मैस्टिगोट स्टेज। दिस इज यूजुअली ओवल और राउंड इन शेप जो आपको दिखाई पड़ रहा होगा। न्यूक्लियस इन द सेंटर, दिस इज द न्यूक्लियस एंड फ्लैजेलम मे बी अब्सेंट और रुडिमेंट्री। फ्लैजेलम रह भी सकता है और अब्सेंट भी रहेगा, रुडिमेंट्री एज ए मैस्टिगोट स्टेज। जैसे हम प्रीवियस डिस्कस कर चुके हैं, मैस्टिगोट और फाउंड इन द डेफिनेटिव होस्ट दैट इज वर्टिब्रेट होस्ट दैट इज द डेफिनेट होस्ट और फाइनल होस्ट। देन सेकेंड स्टेज इज प्रो मैस्टिगोट स्टेज, ये दिखाई पड़ रहा होगा। सेकेंड इज प्रो मैस्टिगोट स्टेज, प्रो मैस्टिगोट स्टेज अनदर नेम इज लेप्टोमोनाड स्टेज, स्पिंडल शेप्ड, शेप देख रहे हैं स्पिंडल शेप। देन काइनेटोप्लास्ट, यहाँ पर काइनेटोप्लास्ट इज डीएनए कंटेनिंग स्ट्रक्चर इज एंटीरियर एंड ऑफ द बॉडी, एंटीरियर टिप ऑफ द बॉडी। अंडुलेटिंग मेम्ब्रेन इसमें नहीं होता है, जो अंडुलेटिंग मेम्ब्रेन इसमें नहीं होता है, अंडुलेटिंग मेम्ब्रेन प्रो मैस्टिगोट स्टेज में। देन इन फाउंड इन द कल्चर, जब हम कल्चर करेंगे लिस्मैनिया का तो कल्चर में प्रो मैस्टिगोट स्टेज मिलेगा। अनदर इन द फाउंड इन वेक्टर, जैसे सैंड फ्लाई में प्रो मैस्टिगोट स्टेज मिलेगा या कल्चर कीजिएगा लिस्मैनिया का तो उसमें प्रो मैस्टिगोट स्टेज मिलता है।
तो ये दोनों पॉइंट याद रखना है आपको, ए मैस्टिगोटा स्टेज डिफिनिटिव होस्ट एंड प्रो मैस्टिगोटा स्टेज वेक्टर में मिलेगा आपको या कल्चर में। देन स्टेजेस के बाद हम आ जाते हैं वेक्टर, तो वेक्टर ऑफ लिस्मैनिया इज फ्लेबोटोमस स्पेसीज दैट इज कॉमनली नोन एज सैंड फ्लाई और बालू मक्खी। सैंड फ्लाई अनदर नेम इज ऑल मिडेज मंथ फ्लाईज, दिस इज द फ्लेमोटोमस स्पेसीज। देन स्पेसीज ऑफ द लिस्मैनिया, सम लिस्मैनिया स्पेसीज, लिस्मैनिया जीनस डिवाइडेड इंटू टू ग्रुप, सम स्पेसीज कम अंडर द विसरल लिस्मैनिया एंड सम अंडर कुटेनियस लिस्मैनिया, मीन्स सम लिस्मैनिया स्पेसीज काउज विसरल लिस्मैनियोसिस एंड सम स्पेसीज ऑफ लिस्मैनिया काउज कुटेनियस लिस्मैनियोसिस। दिस इज द थ्री इंपॉर्टेंट स्पेसीज ऑफ लिस्मैनिया काउज विसरल लिस्मैनियोसिस। यहाँ पर देख रहे हैं विसरल लिस्मैनियोसिस, लिस्मैनिया डोनोबनाइज इज इंपॉर्टेंट जूनोटिक, प्रोटोजोअन पैरासाइट मैन एंड डॉग इज द फाइनल होस्ट, फ्लेबोटोमस अर्जेंटिपेस इज द स्पेसीज ऑफ द सैंड फ्लाई, इसको याद रखिएगा अर्जेंटिपेस, और दूसरा स्पेसीज होता है लेकिन फ्लेबोटोमस अर्जेंटिपेस इज एक्ट एज अ वेक्टर ऑफ लिस्मैनिया डोनोबनाइज। काउज डिजीज इज कालाजार, काला मीन्स ब्लैक, अजार मीन्स फीवर, इसको अनदर नेम कालाजार इज ब्लैक फीवर, अनदर इज दमदम फीवर, क्योंकि फर्स्ट बार इसको आइडेंटिफाई साइंटिस्ट किया था दमदम कोलकाता में जगह, इसलिए दमदम फीवर विसरल ऑर्गन का अफेक्ट करता है मेनली, इसलिए विसरल लिस्मैनियोसिस। अनदर जीनस इज लिस्मैनिया चेगासी एंड लिस्मैनिया इन्फेंटम, लिस्मैनिया इन्फेंटम काउज केनाइन लिस्मेस केनाइन विसरल लिस्मैनियोसिस। लिस्मैनिया डोनोबनाई जो पहले हम डिस्कस कर चुके हैं, अनदर इज लिस्मैनिया ट्रॉपिका, जो अनदर हम पहले बताए हैं कि सम स्पेसीज काउज कुटेनियस लिस्मैनियोसिस, कुटेनियस लिस्मैनियोसिस, तो लिस्मैनिया ट्रॉपिका इज काउज कुटेनियस लिस्मैनियोसिस। अनदर नेम इज ओरिएंटल सोर दिल्ली बॉयल या ओल्ड वर्ल्ड कुटेनियस लिस्मैनियोसिस। ओल्ड वर्ल्ड जनरली इंक्लूड फॉर द यूरोप अफ्रीका एंड एशियन कंटिनेंट को कहा जाता था। देन लिस्मैनिया डोनोबनाई टू इंपॉर्टेंट डिजीज विसरल लिस्मैनियोसिस एंड लिस्मैनिया ट्रॉपिका कुटेनियस लिस्मैनियोसिस, ये दोनों याद रखिएगा। सम अनदर नेम्स कालाजार दमदम फीवर ऑफ विसरल लिस्मैनियोसिस एंड कुटेनियस लिस्मैनियोसिस अनदर नेम्स ओरिएंटल सोर दिल्ली बॉयल एंड ओल्ड वर्ल्ड कुटेनियस लिस्मैनियोसिस। देन हम इसके लाइफ साइकिल पे आते हैं, जैसा कि हम प्रीवियस डिस्कस हुए टू स्टेज फाउंड इन द लाइफ साइकिल ऑफ लिस्मैनिया, ए मैस्टिगोट एंड प्रो मैस्टिगोट। ए मैस्टिगोट इज फाउंड इन द डेफिनेटिव होस्ट एंड प्रो मैस्टिगोट इज फाउंड मेनली इन द वेक्टर। सो ए मैस्टिगोट स्टेज फाउंड विद इन द मैक्रोफेज ऑफ वर्टिब्रेट होस्ट, तो ब्लड ड्यूरिंग द ट्रांसमिशन बाय द फ्लेबोटोमस स्पेसीज ड्यूरिंग द ब्लड सकिंग ऑफ द सैंड फ्लाई, सैंड फ्लाई टेक द ए मैस्टिगोटा स्टेज फ्रॉम द इन्फेक्टेड होस्ट थ्रू द ब्लड सकिंग, ड्यूरिंग द ब्लड सकिंग। ए मैस्टिगोटा स्टेज इज अनदर नोन एज लिस्मैन डोनोबनाइन बॉडी और शॉर्ट में एलडी बॉडी, ए मैस्टिगोटा स्टेज इज नोन एज ए मैस्टिगोटा स्टेज take the sand fly during the sucking of the infected host, infected definitive host, then a mastigota stage reach inside the vector, a mastigota stage transform into develop into pro mastigota stage in the mid gut of the sand fly, a mastigota stage jab sand fly ke माउथ में आता है तो गट में मैस्टिगोटा स्टेज प्रो मैस्टिगोटा स्टेज में डेवलप हो जाता है बाय द बाइनरी फिजन। देन प्रो मैस्टिगोट मल्टीप्लाई इन द फोर मिड गट ऑफ द फ्लेबोटोमस सैंड फ्लाई बाय बाइनरी फिजन ऑफ ए सेक्सुअल रिप्रोडक्शन, बाइनरी फिजन के द्वारा इसमें ए सेक्सुअल रिप्रोडक्शन होता है। देन ट्रांसमिशन
transmission through the sand fly. When infected sand fly suck the blood, then inject the inoculate the promastigotostes inside the definitive host body. When the जब infected sand fly जो जिसमें promastigotostes है sand fly के अंदर वो blood suck करेगा another definitive host को, तो आप promastigotostes दूसरे definitive host के body में inoculate कर देता है promastigotostes. Infection में also occurs when sand infected sand fly crust, जब उसको crust कर देते हैं skin पर, तो wound के द्वारा भी transmission leishmania का होता है. Then promastigote inside the definitive host enter the macrophage and convert into amastigotostes which multiply inside the macrophage by the bile diffusion. So promastigotostes and amastigotostes ka conversion hote rehta hai final host on vector mein. Yahi iska life cycle hai, simple life cycle. Kahin pe kuch confusion hoga to puch lijiyega. Then this is the diagrammatic representation. यहां से हम चलते हैं. Sand fly during sucking of the blood inject the promastigotostes in the body of the host. Then inside the body of the host promastigote phagocytosis by the macrophage. Macrophage के अंदर ये चला आता है. Macrophage के अंदर promastigote amastigotostes में convert हो जाता है. Then amastigote inside the macrophage of the body multiply and form large number of amastigotostes. Then sand fly suck the blood from the infected host from amastigotostes come in the mouth of the sand fly. Then in the midgut of the sand fly amastigotostes is convert into promastigotostes. Promastigotostes में बदल जाता है ए सैंड फ्लाई. जब इन्फेक्टेड सैंड फ्लाई फिर इन्फेक्टेड किसी होस्ट को ब्लड सकिंग करेगा तो प्रोमास्टिगोट उसके बॉडी में इनोकुलेट कर देगा. तो सिंपल लाइफ साइकिल है ए मैस्टिगोट प्रोमास्टिगोट स्टेज में. तो इन्फेक्टिव स्टेज इज फॉर डेफिनेटिव होस्ट इज प्रोमास्टिगोट स्टेज. इन्फेक्टिव स्टेज फॉर द डेफिनेटिव होस्ट इज प्रोमास्टिगोट स्टेज, क्योंकि प्रोमास्टिगोट स्टेज ही बॉडी के अंदर जाता है तो उसका फिर एमास्टिगोट में कन्वर्ट करके डिजीज काउज करता है. देन लिस्माइनिया. हाँ मींस सर एक बार फिर अभी क्या बोल रहे सर. इन्फेक्टेड स्टेज इन्फेक्टिव स्टेज इज प्रोमास्टिगोट स्टेज फॉर द डेफिनेटिव होस्ट, क्योंकि प्रोमास्टिगोट स्टेज ही सैंड फ्लाई इनोकुलेट करता है डेफिनेटिव होस्ट में. तो इन्फेक्टिव स्टेज क्या हुआ प्रोमास्टिगोट स्टेज. जैसे आप पढ़े होंगे मैंने फाइसियोला हेपेटिका में मेटासर्केरिया इज द इन्फेक्टिव स्टेज, क्योंकि उसी के खाने से हो रहा है इन्फेक्शन फाइसियोला का. मेटासर्केरिया इन द इज द इन्फेक्टिव स्टेज. इन द केस ऑफ लिस्मैनिया प्रोमास्टिगोट स्टेज को इनोकुलेट कर रहा है सैंड फ्लाई, तो प्रोमास्टिगोट स्टेज इज द इन्फेक्टिव स्टेज फॉर द डेफिनेटिव होस्ट. डेफिनेटिव होस्ट के लिए मैं बोल रहा है. प्रोमास्टिगोट स्टेज वेक्टर में जनरली मिलता है उसके मिडगट मिडगट में. एमास्टिगोट स्टेज डेफिनेटिव होस्ट के मैक्रोफेज में मिलेगा मैक्रोफेज में. देन लिस्मैनिया डोनोबनाई पहला लिस्मैन एंड डोनोबनाई साइंटिस्ट दोनों डिस्कवर्ड किया था लिस्मैनिया एंड डोनोबनाई एट द सेम ईयर. So known as Leishman and Donovani. Leishman is identify the Leishmania Donovani from the spill smear of a soldier who died in the fever at the Dumdum. In the same year, Charles Dovan found the same parasitic aspirin biopsy of a patient in Madras, India. So Leishmania Donovani named as Leishman Donovani body. And Leishmania donovani cow's disease known as also known as dum-dum fever. Kalajar aise kyunki iska skin black ho jata hai isliye kalajar. Kala means black, ajar means fever. Fever bhi isme rehta hai. Skin some part of body skin become black, so isko liye kalajar bhi bolte hain. Another name is visceral leishmaniosis, kalajar and dum-dum fever.
caused by the Leishmania dunobenai. Pathogenesis. A mastigote stage multiply in the macrophage of the spleen, liver and other reticuloendothelial system and destroy the macrophages, then leads to anemia and ulceration of the digestive tract and enlargement of the spleen and liver, hepatomegaly and splenomegaly यहाँ होता है और रेटुकिलो इंडोथिलियम सेल्स में मैक्रोफेज रहता है उसका रप्चर हो जाता है आपका मल्टीप्लिकेशन द एमएसटीगोट स्टेज सो एनीमिया डेवलप सिम्टम इज इन केस ऑफ कालाजार सिम्टम इज इरेगुलर इंटरमिटेंट फीवर इरेगुलर इंटरमिटेंट फीवर इरेगुलर रहेगा इंटरमिटेंट फीवर हम पिछले बार टिपाइनोसोमा एवेंसाई में भी पढ़े हैं इन केस ऑफ टिपाइनोसोमा एवेंसाई इंटरमिटेंट फीवर फॉर्म मींस फीवर आएगा और चला जाएगा देन डायरिया डिसेंट्री एनलार्जमेंट ऑफ द एब्डोमेन स्प्लेनोमेगाली एंड हेपेटोमेगाली हो जाता है दैट लीड्स टू एनलार्जमेंट ऑफ एब्डोमेन एनीमिया एंड डार्किंग ऑफ फेस ऑफ स्क्रीन इज इंपॉर्टेंट इन केस ऑफ विसरल लीशमैनियोसिस कालाजार Darkening of face usually found in case of face, mouth, forehead, hand, feet and abdomen. Hence the disease is known as kala. Kala means black, ajar means fever, so known as black fever. Kala ajar is also known as black fever. A skin become black due to heavy pigmentation. Gyan Bharti mic off kar lo bhai. Heavy pigmentation. Then another symptom in case of man, in case of kalajar caused by the Leishmania dunobenai is enlargement of a spleen, liver ka enlarge ho jayega, spleen ka enlargement hoga, night mein sweating hoga, then intermittent fever, bleeding bhi hota hai, blacking of the skin, darkening of the face usually, weakness, cough, diarrhea, some important symptom of kalajar or visceral leishmaniosis. In case of man, this important symptom. Then, पहले हम पढ़ रहे थे Leishmania dunobenai. Another important visceral leishmaniosis caused Leishmania species is Leishmania infantum. Leishmania infantum cause usually canine leishmaniosis. Canine leishmaniosis is caused by infantum. Is transmitted by the phlebotomus fly. Phlebotomus fly, जिसको Phlebotomus old world में कहा जाता था और नया new world में Lithozomimia कहा जाता है This is the vector of the Leishmania infantum. This is caused canine leishmaniosis. Canine leishmaniosis usually cause करता है Leishmania infantum species, जो Phlebotomus fly के द्वारा transmit होता है Then important symptom in case of dog, dog के case में जब visceral leishmaniosis होगा important symptom is spectacles develop due to depletion of hair around the eye के चारों ओर hair alopecia हो जाता है जिसके कारण वो लगता है कि infected dog चश्मा पहने हुए है important symptom generalized body loss भी हो जाता है generalized body loss alopecia found in the infected dog pura ghinaman dikhta sir isi mein ha ekdam mota sa chamdi ka tarah mota ho jata hai isme alopecia ho jata hai ulcer bhi ho jata hai yahan par jahan par generally face region mein eye ke charo taraf lesion alopecia ho jata hai jiske karan lagta hai infected dog bears as a spectacles generally Leishmaniosis में रिकवरी के बाद एक इम्पॉर्टेंट सिम्टम लीजन डेवलप होता है दैट इज नोन एज पोस्ट कालाजार डर्मल लीशमैनोइड PKDL पोस्ट कालाजार डर्मल लीशमैनोइड इसके बारे में ये क्या है पोस्ट कालाजार डर्मल लीशमैनोइड भाइटिस उजले कलर का स्पॉट्स इन लेंटिल साइड नोडुल्स इन द स्किन पार्टिकुलर इन द फेस एंड नेक रीजन में मिलता है पोस्ट कालाजार डर्मल लीशमैनोइड इज ए वाइटिस स्पॉट लेंटिल साइड नोडुल इन द स्किन पार्टिकुलरली इन द फेस एंड नेक रीजन
which contain Leishmania organism. If found in the recovery patient, जो Leishmania, visceral leishmaniosis से recover कर गया patient, उसमें recovery करने के बाद उसमें के body पर lesion रहेगा, usually face and neck region में vitis spots दिखाई पड़ेगा. उसमें Leishmania organism रहता है, which due to the this post collagen dermal leishman यानी white spot at lenticide nodules of in the skin recovery patient recovery cases become pre-immunity हो जाता है उसके अंदर which prevent the further infection. Pre-immunity is a low grade persistent infection prevent the further infection. उसमें दोबारा इन्फेक्शन नहीं होता है तो ये स्किन लीजन मिलेगा. डायग्नोसिस करेंगे ऑन द बेसिस ऑफ सिम्टम, देन ब्लड स्मियर एग्जामिनेशन, तो उसमें ए मैस्टिगोटा स्टेज मिलेगा क्योंकि ए मैस्टिगोटा स्टेज डिफिनेटिव होस्ट में मिलता है. देन कल्चर करेंगे तो उसमें प्रो मैस्टिगोटा स्टेज मिलेगा या सैंड फ्लाई के मिड गट एंड फोर गट को स्मेयर बनाएंगे तो उसमें प्रो मैस्टिगोट ए स्टेट फ्लैजलेट स्टेज मिलेगा. तो इम्पोर्टेंट कल्चर मीडियम इज ट्रिपल एन मीडियम जिसको नोवी मैकनियल निकोल मीडियम कहते हैं, इसको याद रखिएगा फॉर द कल्चर ऑफ Leishmaniosis. डायग्नोसिस सम अनदर स्किन टेस्ट इम्यूनोलॉजिकल टेस्ट इज मोंटेग्रो स्किन टेस्ट. देन ड्रग इज जनरली एंटीमनी कंपाउंड इज यूज पेंटाफाइल सोडियम स्टिल्वोग्लुकोनेट पेंटामिडिन आइसोथायनेट सम अनदर ड्रग इज एम्फोटेरेक्सिन पारामाइसिन इज यूज इन द ट्रीटमेंट ऑफ विसरल Leishmaniosis. देन अनदर हम आते हैं ट्रॉपिका Leishmania ट्रॉपिका जो कॉज क्यूटेनियस Leishmaniosis. Leishmania ट्रॉपिका कॉज क्यूटेनियस Leishmaniosis. फाइनल होस्ट इज मैग रिजर्वायर हो डॉग. वेक्टर इज Phlebotomus papatesi या Phlebotomus sergenti. इन केस ऑफ Leishmania दोनों बनाई हम पढ़ा चुके हैं बता चुके हैं Phlebotomus sergenti पेस एक्ट एज ए वेक्टर ऑफ Leishmania दोनों बनाए, लेकिन इन केस ऑफ Leishmania ट्रॉपिका Phlebotomus ही होता है लेकिन स्पेसिस डिफरेंस होता है papatesi या sergenti. लोकेशन सेम, डिजीज इज कॉज क्यूटेनियस Leishmaniosis. Leishmania ट्रॉपिका डेली बॉयल एंड ओल्ड. This is the life cycle, similar life cycle, promastigote, amastigote, amastigote, promastigote stage में develop होता है, similar to Leishmania, दोनों बनाई. इसमें important lesions and pathogenesis at the site of bite of the infected sandfly, जहां पर sandfly, infected sandfly bite करता है, वहां पर reddish papule develop होता है. Papules is a skin lesion. Round skin lesions develop at the site of bite of the infected sandfly. Then papules develop into ulcer and many ulcer coalesces to form large lesion. A skin lesion mainly cutaneous Leishmaniosis में होता है. May heal within 2 to 3 months. Healing of wound. Wound जब heal कर जाएगा बहुत सारे ulcer हो जाएगा skin पर तो scar formation हो जाएगा. In the face ear leading to फेस जिसके कारण डिसफिगरमेंट रिंकलिंग ऑफ फेस झुर्री जैसा चेहरा पर आने लगेगा. दिस इज द इनिशियल लीजन रेडिस पैप्यूल देन लार्ज लीजन अल्सर अकर्स इन द इन केस ऑफ क्यूटेनियस Leishmaniosis. डायग्नोसिस इज द सेम इन केस ऑफ क्यूटेनियस Leishmaniosis जहां पर अल्सर हुआ वहां पर स्क्रीन स्क्रैपिंग लेते हैं देन उसमें आपको ए मैस्टिगोटा स्टेप मिलेगा. इसमें ब्लड स्मियर नहीं लेना है. इसमें इन्फेक्टेड स्किन अल्सर के एज से स्किन स्क्रैपिंग के द्वारा लीजन करेक्ट करके स्टेनिंग करके देखेंगे Leishmania जिम्सा स्टेज तो उसमें ए मैस्टिगोटा स्टेज मिलेगा ए. एंड देन कल्चर करेंगे तो उसमें प्रोमास्टिगोटा स्टेज सिमिलर टू प्रोमास्टिगोटा स्टेज इज फ्लैजलेट स्टेज स्पिंडल शेप. अ ट्रिपल एन मीडियम इज यूज फॉर द कल्चर ऑफ Leishmania. याद रखिएगा बहुत इंपॉर्टेंट है ट्रिपल एन मीडियम नोवी मैकनियल मीडियम यूज फॉर द कल्चर ऑफ द प्रोमास्टिगोटा स्टेज और Leishmania पैरासाइट. ड्रग इज
लिथियम एंटीमोनियम थायोमलेट पेंटाभायलेट सोडियम एस्टिल्वोग्लुकोनेट एम्फोटेरिसिन बी अनदर इंपॉर्टेंट ड्रग्स यूज फॉर द ट्रीटमेंट ऑफ केनाइल डिस्मेनियोसिस इज एलोपिरोनिन एंड मिल्टेफेफोसिन इज इफेक्टिव अगेंस्ट द केनाइल डिस्मेनियोसिस देन कंट्रोल ऑफ द लिस्मेनियोसिस बाय द ट्रीटमेंट ऑफ द इन्फेक्टेड होस्ट एंड कंट्रोल ऑफ द वेक्टर सैंड फ्लाई मेनली एक्टिव इन द डाउन एंड डक्स पीरियड यानी सुबह एंड शाम को जनरली सैंड फ्लाई एक्टिव रहता है तो उस पीरियड में डॉग शुड बी केप्ट इनसाइड द हाउस तो सैंड फ्लाई के बाइटिंग रिड्यूस हो जाएगा जिसके कारण इन्फेक्शन को हम रोक सकते हैं क्यूटेनियस लिस्मेनियोसिस या विसलर लिस्मेनियोसिस. दिस इज ऑल अबाउट द लिस्मेनिया पैरासाइट्स. कहीं पर कोई कंफ्यूजन हो तो पूछ लीजिए. कुछ कंफ्यूजन कहीं पे कल पूछेंगे, नेक्स्ट क्लास में पूछेंगे सर, पढ़ेंगे तब ना. आज नहीं सर, मोंटेग्रो स्किन टेस्ट बता दीजिए सर. मोंटेग्रो स्किन टेस्ट, इसमें हम लोग उसके स्किन लीजन को इनोकुलेट करते हैं. उसके स्किन लीजन को जहां पर लीजन है, अल्सर लाइक लीजन है, उसको हम कलेक्ट करके इनोकुलेट करते हैं. तो सम हील लाइक लीजन डेवलप इन द इनोकुलेटेड बॉडी पार्ट. दिस इज नोन एज मोंटेग्रो स्किन टेस्ट. दिस इज द इम्यूनो डायग्नोस्टिक टेस्ट है. इम्यूनोडायग्नोस्टिक टेस्ट है मेनली. याद रखना क्यूटेनियस लिस्मेनियोसिस कॉज्ड बाय द लिस्मेनिया ट्रॉपिका मेनली, और अनदर है उसको याद रखना, एंड विसरल लिस्मेनियोसिस लिस्मेनिया डोनोबनाई लिस्मेनिया इन्फेंटम. दो इंपॉर्टेंट यूजी के लिए बीबीएसएनएच में आप जरूर याद रखिएगा. ट्रिपल एन मीडियम याद रखना है फॉर द कल्चर ऑफ प्रोमेस्टिगोट स्टेज. प्रोमेस्टिगोट कल्चर में मिलेगा या वेक्टर में मिलेगा. ए मैस्टिगोट स्टेज डिफिनेटिव होस्ट में मिलता है, इसको आपको याद रखना है. सर हाँ, एक बात बोलें. हाँ बोलिए. गुस्सा नहीं ना होइएगा. हेलो हेलो सर, गुस्सा